ऑपरेशन मिशन क्लीन गोटे आरंभ होता जो कि कफ सिरप टोटाल गैंग जो सप्लाई लाइन अच्छी जो आसूची जो यूज कर जो मैंने बिकुंट टोटाली रूट आउट करने प्लानिंग होता। बलांगीर एसपी निर्देश थी बलांगीर ने मूल होता मिशन क्लीन आर एबे सामना ने रिजल्ट गलाखाली आर गुटे कफ सिरप गैंगर पर्दाफाश करिछे बलांगीर सदर पुलिस। साननेगी गैंग परे एबे पुलिस हाथे गोलू गैंग गला 16 तारीख कटक नु नुआपड़ा जाउथिला गुटे माल बुझे पिकअप वैन केनसी सूत्र नु खबर पाइकरी टाकिथिले पुलिस टीम। पिकअप वैन के पायलटिंग करुथिले जने महिंद्रा टीवी गाड़ी दुई गाड़ी के चेक कला परे छानबीन करथिला पुलिस। हेले पिकअप वैन ने पातल घंटा थिबार देखि करी निराश हेतिला पुलिस किंतु पूरा गाड़ीर खोलताड़ परे पातल घंटा थिबार गाड़ी नु बाहरी थिला 37 कार्टून कफ सिरप। तारपरे गाड़ी ड्राइवर संगे 5 जन को गिरफ्त करथिला पुलिस। सेमानकर भितरे थिला कफ सिरप व्यापार रो बादशाह लक्ष्मीनारायण अग्रवाल डाक ना गोलू। बहुत दिनू गोलू गैंग पछा पड़ीथिला पुलिस आर इथर गोलू संगे तार सहयोगी ललित बाजपेयी विकास दुरिया मुकुंद नाग और कीर्तिचंद्र संड को भी गिरफ्त करिछे पुलिस। इमाने बलांगीर संगे बरगढ़ और नुआपड़ा अंचल ने बेआईन कफ सिरप सप्लाई करुथिबार जना पड़िछे। सेमानकर पाखु कफ सिरप के छाड़ी करी 70,850 टंका 7टा मोबाइल और 2टा गाड़ी भी जब्त होइछे। माल नौतला गोटे गाड़ी रे तंगरा अराउंड 37 पेटी 2टा गाड़ी से नौतले और सेटा बरगढ़ जिला नुआपड़ा जिला और बलांगीर रे तार सप्लाई होता ताको आम पथर चापा पाखे इंटरसेप्ट कलु और धरीचु 5 जन व्यक्ति गिरफ्त होती और पाखर जो कंट्राबांड आर्टिकल सब जबत होती टोटाल 5,980 920 बोतल टोटाल जबत होती। 2018 मसीहा में कफ सिरप माफिया सानो नेगी और तार सहयोगी प्रशांत खेती गिरफ हेला उतरु बाहर के आसीथिला कफ सिरप रो बड़ नेटवर्क इरा के नेकरी पूरा पश्चिम ओडिशा ने पुलिस के सजाग हेबार संगे लोकन को सचेतन हेबार लगी कहितिले उत्तरांचल डीआईजी हिमांशु लाल। मिशन क्लीन रो पहला टार्गेट थिला सानो नेगी 2 मास तले 10,000 बोतल कफ सिरप जबत करथिले भी पुलिस हाथू खसरी जाइथिला मास्टर माइंड सानो नेगी आर हफ्ते तले भुवनेश्वर नु सानो नेगी और तार सहयोगी फारूक खान और अजित कुमार नंदन को गिरफ्त करी कोर्ट चालान करथिला बेलके आगनो जेल ने अच्छे सानो नेगीर अलगा गुटे सहयोगी प्रशांत खेती 4 दिनिया रिमांड ना आनी करी सानो और तार सहयोगी को पचरा उचरा उतरु गोलू गैंगर पर्दाफाश करिछे बलांगीर पुलिस। पूरा नेटवर्क के नेकरी एबे तदन जारी रहितिबार बेलकी बेआईन कफ सिरप व्यापार रो शेष लोकों को नाई धरबार तक ऑपरेशन मिशन क्लीन जारी रहबा बोली करी कहिछन बलांगीर एसपी। किंतु जो हाई लेवल जो माल आणुचन बाहर जो कि कलकत्ता थी या बाहर रांची थी या बेंगलोर थी आम टार्गेट करुचु और तांकर लिंक तांकर फाइनेंशियल सपोर्ट तांकर जो प्रॉपर्टी अच्छी से प्रॉपर्टी पर आम चढ़ाव करुचु ये कि नॉट ओनली द सप्लाई बट यहाँ फाइनेंशियल बैकबोन भांगी जो नेक्स्ट ट्रेड हेब ना और नेक्स्ट इलीगल एम जिनस आनी पार ना से आम व्यवस्था करुचु। कफ सिरप कब्जा ने निशा कारबार टार्गेट रे युव समाज आके बड़ विपद हेतिर लगी निशा माफिया विरोध रे बलांगीर पुलिस रो स्पेशल ड्राइव मिशन क्लीन। बलांगीर कैमरा पर्सन करुणाकर संगे मनोरंजन ओटीवी।